सो हेलो गाइज, फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। यह है मेरे पास ब्रांड न्यू हीरो स्प्लेंडर BS6 FI वाली वेरिएंट बाइक। और बाइक में अचानक चलते चलते क्या हुआ, अचानक इंजन से एक अजीब सा साउंड आ गया। साउंड आप लोग थोड़ा देख लीजिए। ये बाइक स्टार्ट किया और साउंड आप लोग थोड़ा देख लीजिए। यहाँ पे लेकिन इंजन से किस तरह टिक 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 का नॉइज आ रहा है। तो आप लोगों को मन में डाउट आते होगा, चलते टाइम अचानक साउंड आ गया किट किट का। इसमें रिंग पिस्टन का साउंड आ सकता है, करेंट का हो सकता है, टाइमिंग चेन का हो सकता है, या फिर टाइपड का हो सकता है। तो फिलहाल मुझे लग रहा है कि इस बाइक में टाइपड का ही साउंड है, या फिर टाइमिंग चेन का भी साउंड हो सकता है। बट टाइमिंग चेन रिप्लेस करने से पहले इस बाइक का हम सबसे फर्स्ट स्टेप जो चेकअप करेंगे वो वाल्व क्लियरेंस चेकअप करेंगे। बाइक को चलिए इग्निशन को करते हैं ऑफ। इनलेट और एग्जॉस्ट दोनों टैपर्ड कवर को ओपन करते हैं और देखते हैं कि कौन टैपर्ड के अंदर फ्री प्ले है। और टैपर्ड के अंदर फ्री प्ले है तो टैपर्ड एडजस्ट करेंगे। अगर टैपर्ड के अंदर फ्री प्ले नहीं है, चिड़िया रॉकर परफेक्ट से है, फिर बाइक का टाइमिंग चेन असेंबल चेकअप करेंगे। हो सकता है पुश रॉड में प्रॉब्लम आ गया है, या टाइमिंग चेन को जो एडजस्ट करके पुश रॉड पंप है उसके अंदर प्रॉब्लम आ गया होगा, या बाइक में इंजन कम रहेगा तो भी ऐसा साउंड आएगा टाइमिंग चेन का। बट ये ब्रांड न्यू बाइक है, मात्र और मात्र बाइक मात्र और मात्र यहाँ पे 15,000 किलोमीटर चला हुआ है। और बाइक का इंजन का ये कंडीशन आ गया कि बिल्कुल घटिया तरीका से इंजन से अजीब सा किट किट का नॉइज आ रहा है। तो चलिए इंजन को कुछ देर 5 से 10 मिनट का वेट करते हैं। इंजन हो रहा है थोड़ा कोल्ड, यानी कि इंजन अभी गर्म है तो भी साउंड ज्यादा बढ़ेगा। इंजन थोड़ा ठंडा होता है, उसके जस्ट बाद हम टैपर्ड को चेकअप करेंगे। तब तक आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। देखिए बाइक का दोनों का टैपर्ड कवर, इनलेट एंड एग्जॉस्ट दोनों टैपर्ड कवर हमने ओपन कर लिए। और पिस्टन को कभी भी टैपर्ड सेट करते हैं पिस्टन को टॉप में करना है। पिस्टन टॉप में करने के लिए इसका दो सेटिंग है। अगर आप लोग को एक्सपीरियंस है तो आप किक दबा करके भी आप पिस्टन को टॉप में कर सकते हैं। कैप को ओपन करना है एंड आपको फ्रंट वाला स्पॉकेट कवर को ओपन करना है। उससे भी आप यहाँ पर टाइमिंग सेटिंग करके पिस्टन को टॉप में कर सकते हैं। फिलहाल मुझे तो काफी एक्सपीरियंस है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँ, किक दबा करके पिस्टन को टॉप में कर लिया। और काफी मैकेनिक भाई लोग यही करता है, किक दबा करके पिस्टन को टॉप में कर लेता है। वो भाल्व के ऊपर हाथ रख के किक दबाया तो नॉर्मल आपको पता चल जाएगा पिस्टन टॉप में है या नहीं है। उस तरह से आप सेटिंग करके पिस्टन को टॉप में कर सकते हैं और टैपर्ड को सेटिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे देखिए एग्जॉस्ट वाला टैपर्ड के अंदर कितना ज्यादा फ्री प्ले देख लीजिए आप लोग। देखिए एग्जॉस्ट टैपर्ड से वैसे ही टिक टिक का नॉइज आ रहा है। इनलेट में उतना साउंड नहीं है। देख लीजिए एग्जॉस्ट टैपर्ड में काफी फ्री प्ले है एंड इनलेट टैपर्ड में अभी फ्री प्ले नहीं है। देखिए इनलेट अभी परफेक्ट है, ना ही इनलेट के अंदर साइड प्ले है ना ही सेंटर प्ले है, लेकिन एग्जॉस्ट के अंदर काफी ज्यादा सेंटर प्ले एंड साइड प्ले है। साइड प्ले तो उतना नहीं, लेकिन सेंटर प्ले काफी ज्यादा। मुझे लग रहा है कि इसके अंदर 0.20 mm का गैप है, तो इसी के वजह से टैपर्ड से इतना ज्यादा साउंड आ रहा था। तो अभी इस बाइक में बार बार टैपर्ड ढील होने का प्रॉब्लम है, जो कस्टमर का कहना है। तो अभी इस बाइक में हम क्या करेंगे, इसका हो सकता है चिड़िया रॉकर का नट फेल हो गया होगा। तो अभी इस बाइक में टैपर्ड नट जो है ना, वाल्व एडजस्टर किट टैपर्ड एडजस्टर स्क्रू यहाँ पे लिखा हुआ है, और इसका पार्ट नंबर ये ऊपर में है। और इसका प्राइस हो गया 67 रुपया। अब चाहे तो आप पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इसके अंदर दो बोल्ट है, एक इनलेट का और एग्जॉस्ट का। तो चलिए फटाफट से एग्जॉस्ट वाले बोल्ट को भी हम रिप्लेस कर देते हैं एंड इनलेट वाले भी बोल्ट को रिप्लेस करके एंड बाइक को हम स्टार्ट करेंगे। तो गाइस देखिए यह दोनों वाल्व एडजस्टेड रॉकर बोल्ट। तो एक में आपको यहाँ पे नट डालना है और एग्जॉस्ट वालों को आपको रिप्लेस करना है। पुराने वाला बोल्ट हमारा ये रहा, इसके अंदर देख रहे गुना बिल्कुल भी नहीं है, और ये बोल्ट भी यहाँ पे घिस गया, गुना नहीं है। अभी हम इसके अंदर नया वाला बोल्ट ऐड कर देते हैं। चलिए कर देते हैं। और देखिए कंपनी रिकमेंड है कि इनलेट में भी 10 mm का फ्री प्ले देना है। हीरो स्प्लेंडर है, HF डिलक्स है, इन सब बाइक में। और एग्जॉस्ट में भी 0.10 mm का गैप देना है। भाई 0.10 mm अगर इस बाइक के अंदर गैप दे देंगे तो जैसे इंजन हिट होगा तो टैपर्ड से टिक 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 का काफी नॉइज आने लगा। इसलिए इस बाइक के अंदर हम कभी भी टैपर्ड सेट करते हैं, हीरो स्प्लेंडर बाइक है या फिर HF डिलक्स है, इन सब बाइक में बिना फिलर गेज का सेटिंग करते हैं। नीचे वाले बोल्ट को फुल ढीला कर लिए, उसका नीचे से इस तरह से एडजस्ट करते गए, जहां पे बोल्ट जाकर रुक गया उसे थोड़ा ढीला करके और ये 9 नंबर वाले बोल्ट को टाइट कर देते हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए कंपनी रिकमेंड क्या कर रहा है, टैपर्ड सेटिंग का फुल यहाँ पे डायग्राम दिया गया है। और कंपनी रिकमेंड है कि इनलेट एंड एग्जॉस्ट इनटेक में 0.10 mm का गैप देना है और एग्जॉस्ट 0.10 mm का गैप देना है। अगर इतना गैप डाल के हम फिलर गेज से अगर
टैपर्ड को सेट कर दिया ना इस तरह से, तो होगा क्या कि वाल्व के अंदर टिक टिक का नॉइज आने लगा, टैपर्ड से नॉइज आने लगा। अभी हम क्या किए, नॉर्मल हम टैपर्ड को एडजस्ट किए। देखिए टैपर्ड के अंदर हीरो बाइक में थोड़ा आपको साइड पे एंड थोड़ा सेंटर पे रखना है, जिससे पता चलेगा 0.05 mm का एग्जॉस्ट में गैप देना है और 0.05 mm का इनलेट में गैप देना है। इतना mm आप गैप देकर टैपर्ड सेट करते हैं तो कभी भी टैपर्ड से साउंड नहीं आए। तो फिलहाल चलिए एग्जॉस्ट वाला टैपर्ड हमारा परफेक्ट सेटिंग हो गया। अब हम इस बोल्ट को फुल टाइट कर देते हैं। एग्जॉस्ट वाला टैपर्ड वाले बोल्ट को हम रिप्लेस कर दिए, इनलेट वाला टैपर्ड को हम सेटिंग कर दिए। दोनों का दोनों टैपर्ड परफेक्ट सेटिंग हो गया। फिलर गेज का टैपर्ड सेट किया और 0.05 mm वाले टैपर्ड फिलर गेज को सेटिंग किया। और ये फिलर गेज देखिए इसके अंदर परफेक्ट आ रहा है। 0.010 mm गैप नहीं देकर के 0.05 mm इनलेट एंड एग्जॉस्ट दोनों टैपर्ड में गैप दीजिए। आपके इंजन से बिल्कुल भी नॉइज नहीं आएगा, ना ही इंजन हीटिंग का प्रॉब्लम आएगा, ना ही बाइक में माइलेज का प्रॉब्लम आएगा, ना ही बाइक के अंदर स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। अब चलिए फटाफट से दोनों टैपर्ड कवर को सेटिंग करते हैं और बाइक को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर हम इग्निशन ऑन करते हैं और बाइक को करते हैं स्टार्ट। देखिए तो अब इंजन से बिल्कुल भी नॉइज नहीं आ रहा टिक टिक का। पहले कितना ज्यादा टिक टिक का नॉइज आ रहा था, अब देखिए हमारा टिक टिक का जो साउंड है वो बिल्कुल रिमूव हो गया है। आप लोगों की बाइक में अगर टैपर्ड से साउंड आ रहा है, इंजन से इस तरह से झनझनाहट का साउंड आ रहा है, तो आप एक बार वाल्व क्लियरेंस यानी टैपर्ड को जरूर से चेकअप करवाइए। और 80% बाइक में टैपर्ड गलत सेटिंग होने की वजह से या वाल्व में क्लियरेंस आने की वजह से टैपर्ड से साउंड आते रहता है और जैसे लगता है टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा है। लेकिन इस बाइक में लग रहा था कि टाइमिंग चेन का साउंड है, लेकिन टैपर्ड सेट किया, साउंड हमारा 100% रिमूव हो गया।